मैनू तो शर्म आती गल कह लगे भी एडा जिम्मेवार बंदा एड्डी घटिया जा छोटी गल करता है। कैसे कोई एम एस पी पंजाब बनाएगा, सी एम भगवंत मान बनाएगा, बनाएगा तो हम बनवा लेंगे, कोई बात नहीं। पर वो बात ही एक तो बात नहीं ना, बच्चों वाली बात कर रहा है। पीएम साहब मोदी साहब ने जबान करके मुकरे ने, असि ओनू कहना है भी इंसान हो, इंसाना वाली काम बनो। बीएमडब्ल्यू गाड़ी आप देख सको हो, एक तरफ बीएमडब्ल्यू गाड़ी और एक तरफ मॉडिफाई जॉनडियर है। कौन सा ट्रैक्टर है? जॉनडियर है वो, जॉनडियर। और जॉनडियर नहीं, इधर बाबा जी का ये देख सको हो, महिंद्रा 265। यानी क्या नहीं, ये चीज सानू एक्सप्लेन तो करना भी साडी मंशा माड़ी केड़े पासे है। एक मीडिया हरियाणा देखने वाले सभी दर्शकों का स्वागत है हमारे चैनल पर। खनौरी बॉर्डर पे मैं इस वक्त मौजूद हूँ। एक तरफ पीछे कहूंगी कैमरामैन को दिखाओ मॉडिफाइड ट्रैक्टर हरि सिंह नलवा, ऐसी ऐसी जो वीर शहीद जो हुए हमारे इतिहास में, हरि सिंह नलवा जैसे वीरों की जो है मूर्तियां, उनको आदर्श मानने वाले किसान। और एक तरफ बीएमडब्ल्यू गाड़ी बाबा जी, एक तरफ बीएमडब्ल्यू गाड़ी और एक तरफ मॉडिफाई जॉनडियर है। कौन सा ट्रैक्टर है? जॉनडियर है वो, जॉनडियर। और जॉनडियर नहीं, इधर बाबा जी का ये देख सको हो, महिंद्रा 265। यानी कि हर वैरायटी आपने किसान आंदोलन 2.0 में देखने को मिलेगी। फिलहाल बात कर लेते हैं बीएमडब्ल्यू वाले किसान से। बाबा जी सत श्री अकाल। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਕਿਦਾਂ? ਵਧੀਆ ਜੀ, ਵਧੀਆ, ਬਿਲਕੁਲ ਵਧੀਆ। ਅਸੀਂ ਹਰਿਆਣਾ ਤੋਂ ਆਏ ਆ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਕਿਸਾਨੀ ਦੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਕੀ ਮਾਹੌਲ ਚੱਲ ਰਿਹਾ? ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਮਾਹੌਲ ਹੈ ਜੀ ਇੱਥੇ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਪੂਰਾ ਜੋਸ਼ ਹੈ ਜੀ। ਬਿਲਕੁਲ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਬਾਤਾਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਤਰਫ ਤੋਂ ਕਿਸਾਨ ਗਰੀਬੀ ਦੀ ਬਾਤ ਕਰਤਾ ਔਰ ਇੱਕ ਤਰਫ ਇਤਨੀ ਜੋ ਬੜੀ ਬੜੀ ਗਾੜੀ ਬੀਐਮਡਬਲਿਊ ਜੈਸੀ ਗਾੜੀ ਲਈ। ਸਭ ਕੁਝ ਜੀ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਕੋਲ ਕਿਸਾਨ ਆਪਦਾ ਹੱਕ ਮੰਗਦੇ ਨੇ, ਹੱਕ ਮੰਗਦੇ ਪਏ ਨੇ। ਕੋਈ ਇਹ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ, ਕੋਈ ਭੀਖ ਨਹੀਂ ਮੰਗਦੇ। ਜੋ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਅਸੀਂ ਆਪਦਾ ਹੱਕ ਮੰਗਣ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਆ। ਬੀਐਮਡਬਲਿਊ ਗੱਡੀਆਂ ਵੀ ਨੇ, ਟਰੈਕਟਰ ਵੀ ਨੇ, ਸਭ ਕੁਝ ਹੈ ਕਿਸਾਨ ਸਾਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ। ਇਧਰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਹੈ 70 ਤੋਂ ਵੱਧ ਉਮਰ ਸੀ, ਉਹ 265 ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਸੀ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ, ਬਿਲਕੁਲ ਆਏ ਹੋਏ ਨੇ, ਇਦੋਂ ਵੀ ਪੁਰਾਣੇ ਪੁਰਾਣੇ ਟਰੈਕਟਰ ਆਏ ਹੋਏ ਨੇ ਜੀ ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ। ਚਲੋ, ਮਤਲਬ ਪੈਸਾ ਤਾਂ ਖੂਬ ਹੈ, ਤੋ ਯਹਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਸੀ? ਇੱਥੇ ਆਉਣ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਪੈਸੇ ਵਾਲਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ। ਅੱਛਾ ਜੀ। ਜਿੰਦੇ ਕੋਲ ਚਾਹੇ 1 ਕਿੱਲਾ ਚਾਹੇ 100 ਕਿੱਲਾ, ਹਰੇਕ ਬੰਦਾ ਪਹੁੰਚਦਾ। ਚਾਹੇ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਸਾਈਕਲ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਬੀਐਮਡਬਲਿਊ, ਚਾਹੇ ਜਹਾਜ਼ ਵਾਲਾ, ਕੋਈ ਹਰ ਬੰਦਾ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚਿਆ। ਬਿਲਕੁਲ ਹੈਗੀ ਆ, ਚਾਹੇ ਹਰਿਆਣਾ ਪੰਜਾਬ। ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਖਬਰਾਂ 'ਚ ਸੁਣਿਆ ਵੀ ਭਰਾ ਨੇ, ਅਤੇ ਭਰਾ ਹੀ ਰਹਿਣਗੇ। ਅਤੇ ਬਿਲਕੁਲ, ਉਹ ਵੀ ਟਾਈਮ ਆਏਗਾ, ਉਹ ਵੀ ਟਾਈਮ ਆਏਗਾ, ਇੱਕ ਵੀ ਹੋਣਗੇ। ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਰਾਜ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੀ ਹੋਣਾ, ਉਹੀ ਟਾਈਮ ਆਏਗਾ। ਉਦੋਂ ਨਾ ਕਦੀ ਉੱਥੇ ਜੇਲ੍ਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੈਗੀ, ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋਈ। ਹਿੰਦੂ, ਮੁਸਲਮਾਨ, ਸਿੱਖ, ਇਸਾਈ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਸਾਰ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ। ਮੰਦਰਾਂ 'ਤੇ ਵੀ ਸੋਨਾ ਚੜ੍ਹਾਇਆ ਸੀ, ਜਿੰਨਾ ਗੁਰਦੁਆਰੇ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਸੀ ਉਨਾ ਹੀ। ਉਸ ਵੀਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ? ਹਰੀ ਸਿੰਘ ਨਲਵਾ ਦੀ ਫੋਟੋ ਲਾਏ ਹੋਏ ਮੋਡੀਫਾਈਡ ਟਰੈਕਟਰ ਲੈ ਕੇ ਆਏ। ਮੋਡੀਫਾਈਡ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ, ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਟਰੈਕਟਰ ਹੈ ਜੀ। ਇਹ ਜੌਂਡੀਅਰ ਟਰੈਕਟਰ ਹੈ, ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਹੀ ਹੈ। ਤੇ ਸਾਡੇ ਮੰਨ ਲਓ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਵੀਰ ਯੋਧੇ ਨੇ ਜਾਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋਏ ਨੇ, ਤਕਰੀਬਨ ਸਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਚੀਜ਼ 'ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਾ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। ਬਿਲਕੁਲ, ਸਰਕਾਰ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮਸਲਾ ਹੈ, ਇਸਕੋ ਹਰਿਆਣਾ ਮੇਂ ਕਿਉਂ ਧਕੇਲ? ਉਹਦਾ ਤਾਂ ਨਾਂ ਹੀ ਲੈਣਾ ਮਾਂ ਪਾ ਪਿਆ ਇਸ ਟਾਈਮ। ਐਡਾ ਬੇਵਕੂਫ ਬੰਦਾ ਸੀ, ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ ਕੋਈ। ਹਾਂ, ਖੱਟਰ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਕਿਸਾਨ ਬੀਐਮਡਬਲਿਊ ਗਾਡੀ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਹੈ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਟਰੈਕਟਰ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ, ਅੱਗੇ ਜੋ ਹੈ ਔਰ ਕੁਛ ਲਗਾ ਰਹੇ ਹੈ, ਉਨਕੀ ਮਨਸਾ ਹਮੇ ਅੱਛੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ। ਨਹੀਂ, ਇਹ ਚੀਜ਼ ਸਾਨੂੰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਤਾਂ ਕਰਨਾ ਵੀ ਸਾਡੀ ਮਨਸਾ ਮਾੜੀ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਹੋਏ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਮਿਟਮੈਂਟ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਇਹ ਮੁੱਕਰ ਗਏ, ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਦੁਬਾਰੇ ਆਉਣਾ ਪਿਆ। ਹੋਰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਹੋਰ ਸਾਡੀ ਮਾੜੀ ਮਨਸਾ ਕਿਹੜੀ ਹੈ? ਪਹਿਲਾਂ ਗਾੜੀ ਕੋ ਛੋੜ ਕੇ ਵੀ ਆਪ ਮਤਲਬ ਛੋਟੇ ਸਾਧਨ ਤੇ ਵੀ ਆ ਸਕਦੇ ਸੀ ਕੋ? ਬਿਲਕੁਲ ਆ ਸਕਦੇ ਆ, ਇਹ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਨਾਰਮਲ ਆਏ ਸੀਗੇ ਵੀ ਅੱਗੇ ਤੋੜ ਤੱਕ ਜਾ ਕੇ ਆਉਣੇ ਆ, ਗੱਡੀ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ, ਗੱਡੀ ਤੇ ਆ ਗਏ, ਬਾਈਕ ਵੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਬਾਈਕ ਤੇ ਵੀ ਆ ਸਕਦੇ ਆ, ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਨਹੀਂ। ਪਰ ਅੰਦੋਲਨ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਜ਼ਮੀਨ ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਸਾਡੇ ਲਈ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਵੀ ਹੈ, ਕਾਫੀ ਉਮਰ ਕੇ ਹੈ, ਪੁੱਛਦੇ ਆ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕਿਦਾਂ? ਕੁਲਵੰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਸ਼ੇਰਗੜ੍ਹ। ਕੈਸੇ ਹੋ? ਠੀਕ ਠਾਕ, ਬਿਲਕੁਲ। ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਅੱਜ ਮਾਹੌਲ ਕਿਦਾਂ ਦਾ ਹੈ? ਮਾਹੌਲ ਬਿਲਕੁਲ ਵਧੀਆ ਜੀ, ਸਾਡਾ ਪੀਸਫੁਲ ਸੰਘਰਸ਼ ਆਪਦੇ ਹੱਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਆ। ਜੋ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਅਹੁਦੇ ਤੇ ਬੈਠੇ, ਸਾਡੇ ਤੇ ਬੈਠੇ ਸਾਡੇ ਪੀਐਮ ਸਾਹਿਬ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜ਼ਬਾਨ ਕਰਕੇ ਮੁਕਰੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿਣ ਆਇਆ ਵੀ ਇਨਸਾਨ ਹੋ, ਇਨਸਾਨਾਂ ਵਾਲੀ ਕੰਮ ਬਣੋ, ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਅਹੁਦੇ ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਨਿਭਾਓ। ਬਸ ਇਹੀ ਬਾਤ ਕਹਿਣ ਆਇਆ, ਦੇ ਜੇ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਮੰਨ ਲੈਣ ਠੀਕ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਦਿੱਲੀ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਜਿੱਤ ਕੇ ਮੁੜਾਂਗੇ ਜਿੱਤਣ ਵਾਸਤੇ। ਜਿਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਸੇ ਜੋ ਗੋਲਾਬਾਰੀ, ਆਸੂ ਗੈਸ ਕੇ ਗੋਲੇ ਔਰ ਪਲਾਸਟਿਕ ਕੀ ਗੋਲੀਆਂ
और लाठीचार्ज जो है किसानों पर, आपका लगता है किसान दिल्ली जाएंगे? नहीं जावांगे जी, लाठीचार्ज असं कोई नवा साढ़े तो थोड़ी होया। असं तो जम्मे तेग की धार चो हाँ। साडे गुरु तेग बहादुर ने चांदनी चौंक च चैलेंज किया, जन्यू दे राखे से असं उन्होंने वारस आ, वो साढ़े वारस ने। फिर की असं नीह च खड़े हाँ, साढ़े बजुर्ग, कोई चक्कर नहीं, फिर की है, नो प्रॉब्लम। ये भी है बाबा जी की मीटिंग जो है चली है, मीटिंग पे मीटिंग, कई मीटिंगें कल हुई है और किसान जो है नरम रुख में जो है दिखा, तो क्या समझे, क्या हल निकल सकता है? हाँ जी, गलबात है ना, हैगा टेबल टॉक ही होना है, गलबात वास्ते सहमत हाँ, पर इन्हों का जो करैक्टर इस तरह का भी मीटिंग ना बहुत करी ने, तो इन्हों यकीन तो नहीं है, जो मतलब मीटिंग के कोई हल निकलेगा असं तो उदो ही ठीक समझा, उदो पहलों तो सू कोई विश्वास नहीं है। हाँ जो विश्वास है लिखित में लवेंगे, असं तो यह कहने भी पार्लीमेंट का स्पैशल अजलास सद के नोटिफिकेशन जारी करके कम नबेड़ दें, एक्ट बना दें, कम खत्म हो जाए। अच्छा, अगर मांगे जो है सेंटर की सरकार मान ले तो क्या किसान वापस अपने घर जाए? बिल्कुल, असं वेले नहीं, साढ़े को एक सेकंड का टाइम नहीं, असं अपने हकों वास्ते पूरे हिंदुस्तान के हकों, जी MSP है ना पंजाब नू ते मिल रही है, असी ते तुसी बिहार जाके वेखो, यूपी जाके वेखो, होर स्टेटां च वेखो, किसान दा नाज जिहड़ा 2000 दी MC है उत्ते MPC जिहड़ी है पंजाब च मिल रही है, मिलदी है, पर रेगुलर नहीं, ये कट्टन जा रहे हैं, असी सारे देश नू लेके देना चाहते हैं। एक बयान और खट्टर सरकार का जो आया है, हाँ। वो कह रहे हैं कि ये पंजाब का मसला है, ये पंजाब की सरकार देखे, वहां से हक मांगे, आप सेंटर में हरियाणा की तरफ से क्यों जा रहे हो? तो शर्म की गल कह लग्या भी एडा जिम्मेवार बंदा एड्डी घटिया जा छोटी गल करता है, कैसे कोई MSP पंजाब बनाएगा, CM भगवंत मान बनाएगा, बनाएगा तो हम बनवा लेंगे, कोई बात नहीं, पर वो बात ही एक तो बात नहीं ना, बच्चों वाली बात कर रहा है, ये तो नहीं है, पंजाब का है नहीं। हरियाणा पुलिस की तरफ से कल जो है कई वीडियो जो है जारी हुए हैं प्रशासन की तरफ से, जिसमें जो है प्रशासन कह रहे हैं कि जितने पत्थर बात है उनकी आइडेंटिफिकेशन होकर और जो है इन पे केस होंगे, क्या कहना चाहो? वो तो जी उन्होंने साढ़े इतने बंदा सी फड़िया भी है, और हरियाणा पुलिस के बच्चे सिपाही उन्हें कबूल भी किया, असी दिता पुलिस को, तो परचा भी दर्ज हो गया, जो 3 मिनिस्टर आए ने चंडीगढ़ उन्होंने प्रोमिस भी किया, वो तो उन्होंने जी गुंडे बंदे छड़े हुए ने इस संघर्ष को बदनाम करने वास्ते, किसान भी ये कहना चाहते हो कि कहीं ना कहीं ये खुद ही कर रहे हैं प्रशासन और भड़काने का काम खुद कर रहे हैं, हरियाणा का प्रशासन कर रहा है। हाँ बिल्कुल, और क्या कहना चाहोगे मोदी सरकार तक अगर ये वीडियो जाती है तो क्या कहना चाहोगे? मोदी सरकार नु कहने हैं भी तुसी जिम्मेवार अहुदे ते बैठे हो, तुसी आपदा कद देखो, जे लोकां नु इंसाफ करो, जदों तुसी गुजरात दे CM सो मनमोहन सिंह नु कह रहे सो भी जिहड़ा ते तुसी सारे इहनां दा MSP गरंटी दिओ, अज जिम्मेवार हो, पिछे तुसी प्रोमिस भी कीता, आपदी जिम्मेवारी निभावे, जिहड़ी सीधी गल है, होर मोदी साहब नु असीं की कहना? अगर सरकार नहीं मानती है, कोई हल नहीं निकलता, तो किसान क्या करेगा? ये संघर्ष करेगा, शांतमई करेगा, जिहड़ा साडा सबर है ना, सबर दे समय ने जबर घुमदा आ, भावें जहांगीर ने जबर किया, चाहे औरंगजेब ने किया, जां कोई भी करदा। इस सवाल बाबा जी पूछना चाहूंगी, सरकार इतनी डरी हुई क्यों है? सरकार जिहड़ा हुंदा ना चोर, उहदे पैर कंबदे हुंदे ने, सच जिहड़ा आंदे ने अंदर होवे सच ते कोठे चढ़ के नच, ये गल है, सरकार डरदी हुंदी, सरकार नूं डर है, सारे हिंदुस्तान दे विच वर्ल्ड दे विच हुण उह पहलों वालियां गल्लां नहीं रहियां, तुसीं नैट बंद करके इहनां कुट के मार दिओ, सारा संसार विदेश तों वर्ल्ड तों फॉरन कंट्रियां तो लानता पा रहे हैं, PM साहब इन्हां दी गल सुनो, उन्हां दा राइट बनता है सुनना, जिम्मेवार अहुदे ते बैठे लोगों ने चुनिया, नहीं असीं होर किसी के बार अगे नहीं बह गए। खट्टर सरकार तो को कुछ कहना चाहते हो? खट्टर सरकार नूं कहने आ भी तेरी जिम्मेवारी, तू पंजाब दा हरियाणे दा सॉरी CM ते तेरी जिम्मेवारी रोड वेला करावे, किल्लां गड्डना तेरा जिम्मेवारी। कोर्ट की तरफ से भी जो है बयान जारी हुआ है, क्या कहना चाहोगे उस पे? उनू फॉलो करना चाहिए था, बस यही कहना चाहिए था, जिम्मेवारी देख सकते हो बाबा जी, उम्र चाहे बड़ी हो लेकिन जोश और जज्बा आप देख सकते हो इतना हाई है, बाकी सारे ही अपने बड़े बुजुर्ग सारे यहाँ आए हुए हैं। मेरी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर देना, किसानों की राय कैसी लगी, किसानों के विचार कैसे लगे, उनकी मांगों के बारे में क्या कहना चाहते हैं, वो भी आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर देना। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, जय हिंद जय हरियाणा।